जिस मिट्टी के घड़ों से हम लोग पानी पीते थे उसी मेथड का यूज करके इन्होंने फ्रिज बना दिया जो कि बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलता है। जहां आज के लोग इतनी गर्मी में फ्रिज पर डिपेंडेंट रहते हैं, लेकिन अगर इलेक्ट्रिसिटी चली जाए तो वो फ्रिज किसी काम का नहीं रहता। इसी चीज को नोटिस करते हैं मनसुख प्रजापति, जिन्होंने मिट्टी का यूज करके एक फ्रिज बना दिया जिसकी बॉडी एक स्पेशल मिट्टी टेराकोटा क्ले से बनी होती है और इसको ठंडा करने के लिए कंप्रेसर नहीं बल्कि इसमें पानी डाला जाता है जिससे इसकी मिट्टी गीली हो जाती है और पानी इवेपोरेट होने लगता है जिससे ये फ्रिज ठंडा रहता है। ऑलमोस्ट रूम टेम्परेचर से 10 से 15 डिग्री कम हो जाता है और इस फ्रिज में रखी फल और सब्जियां एक हफ्ते तक फ्रेश रहती हैं। और इसकी सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इसमें से कोई भी हार्मफुल गैसेस नहीं निकलती हैं क्योंकि ये फ्रिज नेचुरल तरीके से मिट्टी से बनी होती है।